हेलो गाइस, आज आपका एक बार फिर स्वागत है मेरे स्मार्ट व्यूज चैनल पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। मेरी हर एक खासियत रहती है कि मैं हर एक प्रोडक्ट का रिव्यू बड़े ही डिटेल में देता हूँ और अगर हेडफोन रहे तो मैं उसको साउंड टेस्ट भी देता हूँ। तो प्लीज़ ये वीडियो आप आखिरी तक देखते रहिए क्योंकि ये इंटरेस्टिंग मैंने प्रोडक्ट लाया है। ये फ्लिपकार्ट ने अभी लॉन्च किया है, स्मार्ट बाय 18LY62B के वायरलेस ब्लूटूथ हेडफोन है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। मैंने इसके पहले भी एक वीडियो शूट किया है, उसकी क्वालिटी मुझे बहुत पसंद आई थी, वो भी फ्लिपकार्ट का ही था। वो वो ऑन ईयर था, ये ओवर द ईयर है। तो ऑन ईयर का मुझे साउंड क्वालिटी तो काफ़ी पसंद आ गई थी, मगर उसमें प्रॉब्लम यह था कि अपने ईयर से पेन दे रहे थे। तो ये इन्होंने अच्छा लॉन्च किया है ओवर द ईयर। जैसे मुझे दिखा, मैंने इसको ख़रीद लिया। ये करीबन 1200 रुपये में अभी बेचा जा रहा है, मगर मुझे 1080 रुपये में पड़ा है। तो देख लेते हैं जल्दी से कि ये कैसे है, इसकी क्वालिटी कैसे है। मैं आपको डिटेल भी इसके दे दूंगा और साउंड टेस्ट भी दे दूंगा, और ये फोल्डेबल है। तो चलिए देख लेते हैं। नॉर्मल सी पैकेजिंग है, पीछे कुछ दिया है इन्होंने, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो इन्होंने मंथ ईयर वगैरह दिया गया है। यहाँ पे एमआरपी दिखा रहे हैं करीबन 2000 रुपये, मगर ये मुझे पड़ा है हार्डली 1080 रुपये का। यहाँ पे दिया गया है 1 हेडफोन, 1 चार्जिंग केबल, 1 ऑडियो केबल, 1 यूज़र मैनुअल। तो इस तरीके का दिया है इन्होंने। तो जल्दी से देख लेते हैं इसके अंदर और क्या दिया गया है। तो नॉर्मल सी पैकेजिंग है, ये पैकेजिंग में ज़्यादा खर्चा नहीं करते, शायद इसीलिए ये थोड़ा प्राइस कम रखने में कामयाब हो गए हैं। क्वालिटी में ये कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं, ये मुझे बहुत पसंद आया। अगर आप देख पा रहे हैं तो सबसे पहले तो हेडफोन है, नॉर्मल सा प्लास्टिक है, इतना कोई इम्प्रेसिव नहीं है, ठीक ठीक क्वालिटी है। बॉक्स में जल्दी से देख लेते हैं क्या दे रहे हैं। बॉक्स में कुछ नहीं, एक चार्जिंग केबल जो अपनी नॉर्मल सी केबल रहती है वो है, और एक ऑक्स है। ठीक है, ऑक्स की भी क्वालिटी ठीक ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इन्होंने 2 दिया है, और कुछ तो एक यूज़र मैनुअल है और एक नॉर्मल सा थैंक यू करके कार्ड है। तो इसमें आपको सेटिंग्स दी गई है कि कैसे आपको करना है, केबल कैसे करना है और ये कैसे करना है। यहाँ पे फंक्शन दिए गए हैं, वो आपको मैं दिखा दूंगा। नॉर्मल से फंक्शन में कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है इतना। यहाँ पे इन्होंने स्पीकर रेटेड पावर इनपुट वगैरह सब जो आपको डिटेल वो दे दिया है, जो आप पढ़ लेंगे। यहाँ पे चार्जिंग केबल कितना दिया गया है, प्लेबैक टाइम 15 आवर्स तक बता रहा है, चार्जिंग टाइम को 2 आवर्स लगता है वो बता रहे हैं। तो इस प्रक्रिया का इन्होंने बता दिया है। पीछे में भी उन्होंने वही बता दिया है कि काम कैसे करते हैं ये फंक्शंस, या कैसे आपको कनेक्शंस बनाने हैं। मैं आपको डायरेक्टली दिखा दूंगा, इसकी तो अपने को ज़रूरत नहीं है। देखिए इस तरीके का ये फोल्डिंग दिया है इन्होंने, फोल्डिंग हेडफोन जो पूरा फोल्ड हो जाता है। कुशनिंग ठीक है, प्लास्टिक नॉर्मल सा प्लास्टिक है, मैट ब्लैक में है। यहाँ पे इनका ब्रांडिंग दिया गया है। अगर हम ओवरऑल व्यू देखें तो बहुत ही अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओवर ईयर है, यहाँ पे राइट लेफ़्ट दे दिया गया है। इसको हम स्ट्रेट कर लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो ऑक्स का नॉर्मल सा इनपुट है, ये माइक्रोफोन के लिए दिया गया है। यहाँ से पॉइंट, यहाँ पे चार्जिंग केबल के लिए दिया गया है, और यहाँ पे प्लस माइनस वॉल्यूम के लिए दिया गया है, और ये पावर बटन दिया गया है। तो नॉर्मल सा है, बाकी कोई फंक्शन नहीं है। अगर आप इसको पावर बटन को एक बार दबाए तो ऑन हो जाता है, और कंटिन्यू दबाते रहे तो पेयरिंग में जाता है, और छोड़ने के बाद फिर से दबाए तो ये ऑफ हो जाता है। इसी तरीके से इसको दबाए तो पॉज हो जाता है सॉन्ग, और फिर से दबाए तो प्ले हो जाता है। अब प्लस माइनस का काम क्या है, एक तो साउंड बढ़ाने के लिए, मगर आप कंटिन्यू इसको प्लस को दबा के रखोगे तो नेक्स्ट सॉन्ग प्ले हो जाएगा, और माइनस करोगे तो प्रीवियस सॉन्ग पे आ जाएगा। बस इतने से नॉर्मल फंक्शन है, बाकी और कोई बताने लायक नहीं है। अब रह गई मेन बात, जो हम सोच रहे हैं कि इसका साउंड कैसा है। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर साउंड, बहुत ही अच्छा साउंड है, क्वालिटी बास है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इस रेंज में मुझे नहीं लगता कोई इस टाइप का बास या साउंड आपको प्रोवाइड करेगा, वो भी वायरलेस में और इस प्राइस रेंज में। तो ये अनबीटेबल है, इसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप ले सकते हो आंखें मूंद करके। सिर्फ आप थोड़ा ऑन ईयर मत लेना, क्योंकि उसमें पेन होता ही होता है। मेरे पहले वीडियो में आप देख लेना, उसमें मैंने बताया है, साउंड लॉजिक का भी बताया है कि क्या उस प्राइस रेंज में है। ये साउंड लॉजिक के साथ इसको भी कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि वो साउंड लॉजिक भी ओवर द ईयर है और ये भी ओवर द ईयर है, मगर इसमें क्वालिटी है। उन्होंने ज़्यादा फंक्शन दिए हैं, मगर इसमें क्वालिटी है।
तो हम एक काम करते हैं, जल्दी से मैं अपना लेपल माइक यहाँ पास लेके जाता हूँ, जिससे आप साउंड सुन पाओगे और जज कर पाओगे। मगर ये एक सिर्फ रिकॉर्डिंग है, इससे काफ़ी रियलिटी में काफ़ी अच्छा साउंड आता है। तो और एक अच्छी बात इसमें जो दी गई है, अगर हम ये पावर बटन दबाते हैं तो यहाँ अनाउंस हो जाता है कि पावर ऑन ये वगैरह, तो ये बहुत अच्छी बात है एयरिंग। और ये इससे हमको आइडिया आ जाती है कि क्या हो रहा है। ठीक है, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ उसको लाइव में कि कैसे वो साउंड आता है। मैं अपना लेपल माइक वहाँ पे पकड़ता हूँ। देखिए, लॉन्ग प्रेस कर दिया मैंने। देखिए यहाँ पे ब्लिंकिंग के लिए चला गया लाइट, यानी ये पेयरिंग पे आ गया है। तो हम जल्दी से इसको कनेक्ट कर लेते हैं, नॉर्मल सा कनेक्शन है, फास्ट हो जाता है। और एक सॉन्ग सुन लेते हैं जिससे आपको आइडिया आएगी कि किस तरीके का साउंड इसमें से आता है। मुझे तो काफ़ी पसंद है, आप आंखें मूंद करके इसको ले सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्वालिटी के लिए। देखिए ये फ़ोन पे आप देख पा रहे होंगे, ये स्मार्ट बाय BT62 करके आया है। तो इसको क्लिक कर दिया तो ये पेयरिंग में चला जाएगा। पेयरिंग के लिए पूछ रहा है, जल्दी से पेयर हो जाता है, इसको फर्स्ट टाइम हो रहा है इसलिए। देखिए ये पेयर हो चुका है अभी। ठीक है, तो जल्दी से हम YouTube से एक अपना नॉर्मल सा हमेशा की तरह सॉन्ग प्ले कर लेते हैं। मैं सबसे पहले एक सॉन्ग प्ले कर दूंगा और उसी के बाद में मैं एक ट्रेलर भी दिखा दूंगा, जिससे आपको साउंड क्वालिटी का अंदाज़ा आ जाएगा। Rock with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. Hit the dance floor, I got all I need. I ain't got much longer. Just you and इस तरीके से काफ़ी अच्छा बास आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कि आप सुन पा रहे होंगे। तो जल्दी से हम एक ट्रेलर प्ले कर लेते हैं। My parents were from different worlds. Our worlds one day. A son of the land and a son of the seas. You are a part of something deeper. You are the bridge between land and sea. जैसे कि आपने सुना, ये क्लियरिटी है। अब हम एक लास्ट फंक्शन इसका देख लेते हैं। यहाँ से ये पॉज अभी हो गया है, तो इसको मैंने दबा दिया है स्विच को। देखो ये प्ले हो गया है अभी। अगर ये प्ले हो रहा है एक वीडियो, तो हम इसको एक बार दबा दें कि प्लस में कंटिन्यू। देखिए चेंज हो गया। इसी तरीके से ये फंक्शन हो रहा है। अगर आप अभी इसको माइनस में दबा दोगे तो ये फिर से जो प्रीवियस चल रहा था वो प्ले हो जाएगा। देखिए वो प्ले हो गया है। और यहाँ आपने पावर बटन दबा दिया तो ये पॉज हो जाएगा। अभी थोड़ा बफरिंग कर रहा है। देखिए ये पॉज हो गया, ये प्ले हो गया। बस इतने से इसके फंक्शन है, मगर ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आपने अभी सुनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ले सकते हो। सिर्फ प्लास्टिक क्वालिटी मुझे थोड़ी चीप लगी, मगर कुछ प्रॉब्लम तो हो नहीं रहा, बाकी तो सब अच्छा है। एंगुलेशन अच्छा दिया। देखिए एक एंगल है इस टाइप का, आप देख पा रहे होंगे। तो देखिए थोड़ा सा एंगल है, स्कल के लिए काफ़ी अच्छा दिया गया है, कंफर्ट के लिए, तो आप ले सकते हो। थैंक यू फॉर गाइज। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।